अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दी होंडा सेंटर। देखने और सुनने वाले तमाम इसको खुशामदीद कहता हूँ। जैसा कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, चेक इंजन ऑन है, ट्रैक्शन की लाइट ऑन है, हैंड ब्रेक की लाइट ऑन है। और हम चेक करते हैं सबसे पहले इस गाड़ी को कि इसमें मसला क्या आ रहा है। टोयोटा पासो गाड़ी है और हमने स्कैनर लगाया हुआ है, तो हम रीड फॉल्ट कोड करते हैं। इसमें मिस फायर है सिलेंडर 1 और स्टार्टिंग का ये कह रहा है और रफ आइडल का कह रहा है, कहता है कि आपने गाड़ी जो है वो रफ एक्सलेटर दिया है गाड़ी को। अच्छा, दूसरी बात ये है कि वो कह रहा है कि अनसूटेबल, मतलब स्टार्टिंग के आपकी स्टार्टिंग ट्रबल है, लॉन्ग स्टार्टिंग है इसमें। तो जैपनीज़ गाड़ियाँ जो भी हैं, टोयोटा पासो, मीरा, विड्स, इनमें ये ज़्यादातर इशू आ रहा है और ये क्लियर नहीं होता। उसके अलावा आप बात कर लें 660 या 1000 सीसी की सुजुकी एवरी की, निसान की गाड़ियों की, हाईजेट वगैरह कुछ इस तरह की, तो ये जो इशू है ये क्लियर नहीं होता। बहुत से लोग जो हैं इसको कहते हैं कि आपके सिलेंडर वाल्स का मसला है। तो मैंने भी चेक करने के बाद यही समझा कि इसके सिलेंडर वाल का मसला है। तो एक बात आपको बताता चलूँ, इसका फॉल्ट मैंने ट्रेस कैसे किया है। सबसे पहले मैंने इसमें प्रेशर गन से इसका कंप्रेशन चेक किया है कि इसका प्रेशर कितना है। तो प्रेशर इसका तीनों सिलेंडर का बराबर आ रहा था, लेकिन कोड क्लियर होने के बाद 15 से 20 किलोमीटर चलने के बाद दोबारा चेक इंजन दे के गाड़ी मिसफायर कर देती थी और सीवीटी गियर होने की वजह से मामूली से झर्क भी इसमें आते हैं। तो फॉल्ट क्लियर करता चलूँ, इसमें आपने सबसे पहले इंजेक्टर चेंज करने हैं, सेकेंडली प्लग चेंज करने हैं, और इसकी कॉइल्स बिल्कुल अगर 100% ओके भी हैं तो कॉइल्स आपको चेंज करनी पड़ेंगी, क्योंकि इस कॉइल जो है वो सर्किट मैच नहीं कर रहा होता, जिस वजह से ये इशू आता है। कॉइल चेंज करने के बाद गाड़ी आप अगर ड्राइव करेंगे तो आपकी चेक इंजन 100% क्लियर होगी। और आई होप सो आपको छोटी सी वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर करना मत भूलें। और हाँ, इंजन खुलाने से पहले ये काम लाजमी कर लें। हो सकता है आपकी गाड़ी क्लियर हो जाए। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह ये छठी गाड़ी है जो क्लियर होके जा रही है। हालांकि मैकेनिक हजरात ने सब ने यही बोला है कि इसके इंजन का मसला है। अगर कंप्रेशन आपका बराबर है, तीनों सिलेंडर का प्रेशर बराबर आ रहा है, फिर गाड़ी आपके इलेक्ट्रिक फॉल्ट और क्लियर हो जाएगी। अल्लाह हाफिज़।